आज हम लेके आ चुके हैं बहुत सारी नर्फ गन्स, वो भी टॉय गन्स, स्नाइपर है, पिस्टल है और भी बहुत सारी गन्स है। चलो अभी हम आपको वो गन्स दिखाते हैं। ऑटोमेटिक गन, रिवॉल्वर, पिस्टल, बहुत सारी गन्स है। चलो अभी आपको दिखाते हैं। चलो वीडियो को स्टार्ट। अभी दोस्तों हम आपको हमारी गन्स दिखाते हैं। चलो दोस्तों, क्या मस्त गन है। देखो दोस्तों, ये ले बेटे। ओ तेरी देखो दोस्तों, हमारे पास कितनी सारी गन्स है। ये देखो, ये स्नाइपर टाइप गन है, ये खतरनाक है वाली गन। तो अभी करते हैं इन सब की अनबॉक्सिंग्स। ये देखो दोस्तों, इसकी बुलेट्स। देखो दोस्तों, हमारे पास तीन कितनी सारी छोटी छोटी गन्स है। देखो दोस्तों, एक बार में दोनों बुलेट्स। तो दोस्तों, मेरी प्यारी सी गन डायनासोर वाली, देख कैसी लग रही है। ये देखो दोस्तों, ये और भी खतरनाक गन है। दोस्तों अभी हम इसकी अनबॉक्सिंग खतरनाक गन है। ये देखो दोस्तों, अपनी एक और गन, ये बहुत ही भारी हाथ में लेते हैं। तो ये देखो दोस्तों, कितनी बड़ी मैगजीन। चलो दोस्तों, अभी इसमें बुलेट डालते हैं। दोस्तों हमने इसकी मैगजीन भी रेडी कर ली और इसमें बैटरी भी डाल दी। अभी चलो इसको चला के देखते हैं। अभी देखना दोस्तों, क्या धड़ फायर होगी। ये देखो दोस्तों, हमारा गन कलेक्शन देखो। और ये देखो दोस्तों, हमारी ऑटोमेटिक गन। ये देखो, दोस्तों ये जो डायनासोर वाली गन है ना, इसकी गोली जैसे रॉकेट होता है ना, दोस्तों आपको हमारा टॉय कलेक्शन कैसे लगा? अच्छा लगे हो तो लाइक सब्सक्राइब करते देना। बाय दोस्तों, टाटा एंड गुड बाय।